गुड आफ्टरनून गाइस। दिन के हो गए हैं 3:30 और भाई जापान में हो चुकी है कड़ाके की ठंड। तो ठंड के हिसाब से अब करने हैं कार के टायर्स चेंज। और टायर हैं यहाँ पर, ये आपको दिखाई दे रहे हैं। तो ये निकालना एक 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 टास्क है अभी इधर। पहले हम टायर्स को निकालते हैं, क्योंकि सर्दियों में अगर स्टडलेस टायर्स आपने नहीं लगाए और आपका हो जाता है एक्सीडेंट तो फिर आप पे पेनल्टी लग सकती है अच्छी खासी, क्योंकि सब चीज़ें अकाउंट्स में आती हैं उस समय कि भाई आपने कार में स्टडलेस टायर थे कि नहीं, एक्सीडेंट कहाँ पे कैसे हुआ, टायर फिसल के हुआ, कहाँ हुआ, कैसे हुआ, ये सब चीज़ें काउंट में आती हैं। अच्छा, टायर जो हैं वो चेंज होने हैं वाइफ़ की कार के। तो वाइफ़ की कार बड़ी है, एक्चुअली क्या फैमिली कार है, और इसका जो लोन है वो पे करती है वाइफ़, इसलिए वाइफ़ की कार है। मेरी कार ये छोटी सी है, इसमें मैं टायर चेंज नहीं करता, क्योंकि यहाँ पे एक्चुअली क्या है, टायर ये डरती है क्योंकि ये है काफ़ी ऐसी जगह से आई है जहाँ पे हमेशा बर्फ़ पड़ती है। तो वहाँ पे ये जो स्टडलेस टायर हैं ये मस्ट हैं। और ये जो हमारी सिटी है ओयामा सिटी, इसका जो वेदर है इतना ठंडा नहीं रहता, बर्फ़ भी कभी कभार पड़ती है, तो ये इतना ठंडा नहीं रहता, इसलिए मैं अपने टायर चेंज नहीं करता मैं। लेकिन वाइफ़ थोड़ा डरती है तो उसके टायर मैं चेंज कर देता हूँ। तो भाई प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। टायर चेंज करना है, लेट्स डू इट।
देखो टायर चेंज हो चुके हैं। और ट्यूसडे मॉर्निंग में मुझे अपनी सिस्टर को लेने जाना है, जो कि इस वक्त टोक्यो पहुंच चुकी है। तो 2 दिन तो वो उनका स्टे रहा है टोक्यो में, होटल में ठहरेंगे और डिज़नीलैंड जाएंगे। उसके बाद मैं उनको रिसीव करने थोड़ा माउंट फूजी की तरफ ले जाऊंगा, जो यहाँ का सबसे सुंदर माउंटेन है, और उसके बाद सीधे अपने घर पे ले आऊँगा। तो भाई आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। टेक केयर, बाय। आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड नाइट, गुड इवनिंग, टेक केयर, बाय।